अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है सबका। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ और उम्मीद करती हूँ आप सब भी ठीक होंगे। मेरी दुआ है जहाँ भी रहें आप सब खुश रहें, आबाद रहें, आमीन। आज let's have some fun time with birds. He's not, this one doesn't bite. Yeah, but I'm scared. ये लो। ओ आइकॉन किधर गए हैं? I dropped them. I dropped them here. Wow, nice. और नहीं करता कुछ भी नहीं कहता वो। देखो देखो क्या कर रहा है बर्ड। वाह नाइस नाइस बर्ड। देखो वो खाना खा रहा है, खाना खा रहा है। इसका नाम रखा हुआ है कोई? नहीं। Mom calls it mango, but मैंगो। yeah. हाय मैंगो, हाय मैंगो बोलो, हाय मैंगो बोलो, हाय मैंगो, हाय चाहिए? चाहिए? हाय मैंगो, Yes sir. हाय मैंगो। खाओ ना, अब नहीं खा रहा, वो फुल हो गया हुआ है। हाँ I think they were eating a little while ago. हाँ इसीलिए। वो भी दूर भाग रहा है बेटा आपसे। बिस्मिल्लाह। हाँ नहीं करता कुछ। ओ देखो देखो। इधर रखो। इधर रखो। रखो ना हस्बैंड, खाना दो बर्ड्स को। बर्ड को मम दो, बर्ड्स को मम दो ना आराम से। ये देखो देखो। ओ गंदिया। Here, try out this one. Not to us. He's only friend with you. वो खत्म हो गया चीज में, खत्म है इसीलिए नहीं खा रहे। और कुछ नहीं कहते, कुछ नहीं कहते मेरा बेटा। They don't say anything. ये देखो, हाँ कुछ नहीं कहते मेरा बेटा। If you're ready, let's start with the ABC song. टच करो, टच करो। फिश को पकड़ो, पकड़ो पकड़ो। फिश को पकड़ो मेरा बेटा। हाँ क्या? इधर आओ। इधर आओ। कौन से खाने अभी? Which one? नम नम कर रहा है। ये लो। आप भी नाम नाम करो। हाँ आप भी करो नम नम। भाई को बोलो थैंक यू। अब मैं चाहती हूँ इजाज़त। आई होप आपने बर्ड्स के साथ एंजॉय किया होगा। अपना ख्याल रखिएगा सब, और कमेंट करें, शेयर करें, लाइक करें मेरी वीडियोस और सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।